किसी को भी ये बात ठोस रूप से नहीं पता है कि हम में से कितने लोग खर्राटे लेते हैं। लेकिन ये समस्या बढ़ रही है। इससे न सिर्फ खर्राटे लेने वाले की नींद खराब हो सकती है बल्कि आसपास के लोगों को भी खासी दिक्कत होती है। कई मामलों में तो खर्राटों की वजह से लोगों की शादियां तक टूट गई हैं। नींद के दौरान जब हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तब हमारी गर्दन और सिर के सॉफ्ट टिश्यू मुलायम ऊतक में कंपन की वजह से हम खर्राटे लेते हैं। ये मुलायम ऊतक हमारी नाक के रास्ते, टॉन्सिल और मुंह के ऊपरी हिस्से में होते हैं। जब आप सोते हैं, हवा के जाने का रास्ता आराम की स्थिति में होता है, तब हवा को अंदर बाहर जाने के लिए जोर लगाना पड़ता है जिसकी वजह से मुलायम ऊतकों में कंपन पैदा हो जाता है। खर्राटे रोकने के लिए ये जरूरी है कि एयरवे को खुला रखा जाए। ऐसी करने के लिए ऐसी कई तकनीक है जिन्हें अपनाने की सलाह दी जाती है। शराब की वजह से नींद के दौरान मांसपेशियां अधिक रिलैक्स हो जाती हैं और इसकी वजह से एयरवे सिकुड़कर और अधिक संकरा हो जाता है। ऐसे में सलाह दी जाती है कि सोने से पहले शराब पीने से बचा जाए। जब आप सीधे कमर पर लेटते हैं तब आपकी जीभ, ठुड्डी और ठुड्डी के नीचे के वसायुक्त ऊतक, ये सब आपके एयरवे में रुकावट पैदा कर सकते हैं। ऐसे में अगर आप खर्राटे लेते हैं तो एक तरफ पलट कर सोएं। बाजार में ऐसे कई उत्पाद उपलब्ध हैं जो खर्राटे रोकने में मदद करते हैं। नाक में लगने वाली पट्टियों के पीछे विचार ये है कि वो आपके नाखूनों को खुला रखती हैं। ये तब काम करती हैं जब आप नाक से खर्राटे लेते हैं। लेकिन ये वास्तव में असरदार हैं या नहीं इसके प्रमाण बहुत कम हैं। अगर आपको सर्दी हुई है और आपकी नाक बंद है तो आपके खर्राटे लेने की संभावना अधिक है। ऐसे में सोने से पहले अपनी नाक को अच्छे से साफ करें। आप नाक को साफ करने के लिए नाक से ली जाने वाली सर्दी खांसी की दवा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इससे नाक की बहुत महीन रक्त कोशिकाओं की सूजन से राहत मिलेगी। ये आमतौर पर एलर्जी की वजह से भी हो जाती है। ये भरी हुई नाक से भी तुरंत राहत देते हैं। अगर आपका वजन अधिक है तो आपकी ठुड्डी के पास अधिक वसायुक्त ऊतक हो सकते हैं। ये एयरवे को संकरा करके हवा के आने जाने के रास्ते में बाधा डाल सकते हैं। ऐसे में स्वस्थ वजन बनाए रखने से खर्राटों से राहत मिल सकती है।